हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है। दोस्तों मैं आपका अपने यूट्यूब चैनल अपना डॉक्टर में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों कैसे हैं, स्वस्थ रहें, मस्त रहें और दोस्तों अपना डॉक्टर देखते रहें, जहां मिलते हैं आपको दवाओं के बारे में संपूर्ण जानकारी बहुत ही सरल भाषा में। दोस्तों आज की जो वीडियो मैं आप लोग के लाया हूँ, आँख की समस्या के लिए लाया हूँ। अगर आँख में कोई किसी समस्या है उसके लिए वीडियो लाया हो, आँख में जलन हो, किसी तरह की समस्या है तो इसके बारे में आगे बात करते हैं। लेकिन सबसे पहले आपसे कहना चाहता हूँ, अगर आप लोग इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें, नीचे बेल आइकन को प्रेस करें और कमेंट बॉक्स में किसी तरह की दवा के बारे में जानकारी चाहिए तो प्लीज़ आप कमेंट करें और अपना डॉक्टर देखते रहें। तो चलिए दोस्तों, उस वीडियो शुरू करते हैं। इधर से रिलेटेड है कि कान की जो समस्या है उससे रिलेटेड वीडियो है। तो अगर आप लोग कोई देखिए वीडियो तो चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों आपको कान में कोई दिक्कत है, कान में दर्द है या कान में जो ईयर वैक्स है वो बहुत भर गया है, या कान से कम सुनाई पड़ रहा है, या कान से बकबक की आवाज़ आ रही है, या कान में झंझनाहट हो रही है दोस्तों, या कान में खुजली बराबर होती रहती है, तो उसके लिए आप लोग के लिए मैं वीडियो लेकर आया हूँ। देखिए बहुत अच्छी मेडिसिन है दोस्तों। जो पहली मेडिसिन है, जिसे कान में आपके वैक्स बहुत ज़्यादा हो गई, निकल नहीं पा रही है, तो इस देखिए पहला जो ड्रॉप है इसका नाम है ईयरवेल। देख लीजिए ईयरवेल ड्रॉप होता है, इस तरह का ड्रॉप होता है ये। अगर कान में किसी तरह का भी मैल बैठ गया है और निकल नहीं पा रहा है तो अगर रात में इसमें आप 2 या 3 बूंद डाल देते हैं कान में तो सुबह आप देखेंगे कि पूरा वैक्स फूल गया है और बहुत आसानी से बाहर निकल आता है। कान में दर्द जो दोस्तों होता है ये 2 तरह से होता है, या तो आपके जुकाम है। आप लोग केयर करिएगा, जब भी आपके कान में दर्द होता है तो जुकाम आपको लगभग होती है, क्योंकि कान का और जुकाम का बहुत ज़्यादा संबंध है। अगर आपको जुकाम है और सर्दी है तो जायज़ सी बात है कि आपको कान दर्द हो सकता है। तो आप लोग ध्यान से देख लीजिए, इसमें आपको 2 टैबलेट यूज़ करनी है और 1 ड्रॉप यूज़ करना है। तो सबसे पहला जो ड्रॉप है उसका नाम ईयरवेल है। देख लीजिए इस तरह का ईयरवेल होता है। ये बहुत महंगा ड्रॉप नहीं, लगभग 50 रुपये की MRP दोस्तों, 60 रुपये MRP का ड्रॉप है। ये आपको 50 रुपये मिल जाता है ईयरवेल। देख लीजिए इस तरह का होता है, नीले रंग का डब्बा है, नीला वाइट, और जिसका MRP आपको दिखा देता हूँ। MRP दोस्तों जो इसका है ये देख लीजिए 70 रुपये MRP है, लेकिन आपको लगभग 60 रुपये का मिल जाता है। और जो दोस्तों दूसरे साथ में आपको यूज़ करना है, इसके बाद आपको LDACP, ये देख लीजिए इसमें एसिक्लोपैरा होता है, एसिक्लोफेनेक प्लस पैरासीटामॉल होता है। 1071 मतलब 107 रुपये MRP की है ये टैबलेट जो होती है। आपको 1 टैबलेट ये लेनी है और इसके साथ में जो आपको यूज़ करना है दोस्तों, देखिए LDACP लिखा हुआ है। तीसरी है ये है एजिकेम मतलब एजिथ्रो 250, एजिथ्रोमाइसिन 250 mg दोस्तों होती है। ये देख लीजिए एजिथ्रोमाइसिन इस तरह का पत्ता होता है, पीले रंग का पत्ता होता है, एजिथ्रोमाइसिन है। तो अगर आप तीनों दवा यूज़ करते हैं, एजिकेम, ईयरवेल और LDACP, तो आप देखेंगे आपके कान का दर्द बहुत जल्दी दूर हो जाएगा, बहुत ज़्यादा आपको आराम मिलेगा और कान में किसी तरह की समस्या है तो दूर हो जाएगी। आप इसका ड्रॉप बच्चों के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बच्चों के लिए यूज़ करना है तो सिर्फ 1 बूंद यूज़ करें। दोस्तों इसी जानकारी के साथ कि आप लोग को जानकारी पसंद आई होगी, आई होप। तो दोस्तों चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना प्यार अपने दोस्त के ऊपर बनाए रखें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें नई वीडियो को देखने के लिए, क्योंकि स्वस्थ रहें, मस्त रहें और अपना डॉक्टर देखते रहें, जहां आपको मिलती है मेडिसिन के बारे में संपूर्ण जानकारी बहुत ही सरल भाषा में। दोस्तों चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद मित्रों, धन्यवाद।